ले जाओ मेरे लिए चार मछली के लिए चार। मछली की कौन सी प्रजाति है? ये राहू। राहू। ले जाओ मेरे लिए चार मछली के लिए चार। मछली की कौन सी प्रजाति है? ये राहू। राहू। ले जाओ मेरे लिए चार मछली के लिए चार। मछली की कौन सी प्रजाति है? ये राहू। राहू।